अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ रेहान फ्रॉम टेक वाला भाई। आज की हमारी वीडियो जो है वो एक गेमिंग कीबोर्ड की है जो कि ब्लडी का B500N मैकालेक्स स्विच गेमिंग कीबोर्ड है। कीबोर्ड जो है वो वेल बॉक्स पैकिंग में आता है। कीबोर्ड की जो लुक है वो बहुत ही ज़बरदस्त बनाई गई है जैसा कि आप देख सकते हैं, और ये पावर्ड बाय एफोटेक है, बॉक्स पर मेंशन भी किया गया है। तो दोस्तों बिना वक्त ज़ाया किए अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। हमारे कीबोर्ड की जो पैकिंग है वो बबल रैप से की गई है। अगर हमारा बॉक्स गिरता भी है तो हमारे कीबोर्ड को कोई नुकसान नहीं होता या कीबोर्ड टूटता नहीं है। कीबोर्ड की बिल्ड जो है वो ऑलमोस्ट प्लास्टिक मटेरियल से की गई है। टोटल प्लास्टिक बॉडी में बनाया गया है। टॉप पर मेटेलिक स्ट्रिप्स के साथ स्क्रूज भी मौजूद हैं। अगर आप बॉडी को टच भी करते हैं तो बॉडी काफ़ी अच्छा फील दे रही है, प्लास्टिक बॉडी है। गेमिंग के लिए जो बटन्स दिए गए हैं उनको सेपरेट कलर से मेंशन किया गया है। अगर हम कीबोर्ड को बैक से देखें तो बैक साइड पर 4 रबड़ पैड्स लगाए गए हैं। रबड़ पैड्स जो हैं वो आपके कीबोर्ड की बॉडी को स्क्रैचेस से बचाते हैं। सेंटर में जो ब्लैक स्टिकर है उस पर उस कीबोर्ड का मॉडल नंबर है और कुछ मज़ीद डायफ्राम्स दिखाई गई हैं। और इसके साथ ही 2 हाइट स्टैंड्स भी लगाए गए हैं जिससे आप अपने कीबोर्ड को इजीली एडजस्ट कर सकते हैं। इसके नीचे 2 एक्सीडेंटल लिक्विड ड्रेनेज होल्स भी मौजूद हैं जो कि हमारे कीबोर्ड को वाटर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। अगर हमारे कीबोर्ड में कोई लिक्विड या कोई पानी वगैरह गिर जाता है तो वो ईजिली इन ड्रेनेज होल्स के थ्रू बाहर निकल जाएगा। कीबोर्ड की वायर जो है वो 1.8 मीटर नायलॉन ब्रेडेड केबल के साथ है जिसके एंड पर पीसी के साथ कनेक्ट करने के लिए सिंगल USB जैक भी मौजूद है। ये देखें, केबल की जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, देख सकते हैं आप। ये USB जैक है जिसे आप इजीली अपने पीसी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो बॉक्स के अंदर हमें इसका यूज़र मैनुअल भी मिलता है जिसके फ्रंट पे इसकी कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी गई हैं। बैक साइड पर इसके कीज़ के बारे में कुछ डिटेल में बताया गया है। तो यूज़र मैनुअल को कोई भी इतना रीड नहीं करता तो हम भी इसे साइड में रख देते हैं। अब मैं आपको इसके कुछ सैलेंट फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। सेंटर्ड बैकलाइट डिज़ाइन है, यानी कि कीबोर्ड की हर की के सेंटर में एक अलहदा से LED लगाई गई है। सेकंड पे 5 जोन नियॉन बैकलाइट्स हैं। थर्ड पे एडजस्टेबल बैकलाइट्स हैं, आप अपनी बैकलाइट्स को इजीली एडजस्ट कर सकते हैं। फोर्थ पे 7 मल्टीमीडिया हॉट कीज़ हैं। फिफ्थ पे 1000 हर्ट्ज रिपोर्ट रेट दिया गया है। 6 नंबर पे डबल सिक्योर्ड वाटर रेजिस्टेंट है। अगर आपके कीबोर्ड में एक्सीडेंटली कोई पानी या कोई लिक्विड गिर जाता है तो वो उसे नुकसान नहीं देगा। 7 पे एलिट ब्लडी की डोमिनेटर सॉफ्टवेयर है, यानी कि आप अपने कीबोर्ड को सॉफ्टवेयर के थ्रू भी सेट कर सकते हैं। और साथ ही लेफ्ट साइड पर कीबोर्ड की कीज़ के बारे में कुछ डिटेल में बताया गया है। तो अब हम कीबोर्ड को लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके दिखाते हैं। कीबोर्ड को लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते ही हमारे कीबोर्ड की जो RGB लाइट्स हैं, 7 कलर नियॉन लाइट्स जो हैं वो ऑन हो जाती हैं। नॉर्मल गेमिंग कीबोर्ड के मुकाबले में हमारा ब्लडी का B500N जो मॉडल है वो बहुत ही ज़बरदस्त शेप में बनाया गया है। 7 कलर नियॉन बैकलाइट्स जो हैं वो कीबोर्ड को बहुत ही खूबसूरत बना रही हैं। तो दोस्तों हम अपने कीबोर्ड की बैकलाइट्स को एडजस्ट भी कर सकते हैं। इसमें 5 डिफरेंट मोड्स हैं जिसे आप फंक्शन प्लस F12 की प्रेस करके उन्हें ईजिली चेंज कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर आप अपने कीबोर्ड की ब्राइटनेस को फंक्शन प्लस एरो अप और एरो डाउन की से इजीली एडजस्ट भी कर सकते हैं। और आप अपने कीबोर्ड की बैकलाइट की स्पीड को फंक्शन प्लस इक्वल और माइनस की से इजीली एडजस्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की हमारी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए।
तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।